क्या आप सर्दी जुकाम खांसी से परेशान रहते हैं, सिर में दर्द रहता है और शरीर में बुखार भी रहता है? तो आज मैं आपको कुछ ऐसी मेडिसिन बताऊंगा जिससे आपका बुखार, सर्दी, खांसी, जुकाम, सिर में दर्द जड़ से खत्म हो जाएगा। और यह मेडिसिन आपको ज़्यादा टाइम तक भी नहीं लेनी पड़ेंगी, बस आप 2 ही दिन में ठीक हो जाएंगे। तो हे गाइस, मेरा नाम है सुमित और आप लोग देख रहे हैं DRX सुमित मौर्य यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले नंबर पर जो मेडिसिन आती है, इसका नाम है ज़ीरोडॉल पी। मार्केट में ये इजीली मिल जाएगी। और इसके यूज़ के बारे में बात करते हैं तो ये नॉर्मली फीवर और दर्द में दी जाती है। सेकंड नंबर पर जो मेडिसिन है वो एक एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरिया से होने वाले इन्फेक्शन में दी जाती है। और इसका नाम है टैक्सिम O 200, जो कि मार्केट में अवेलेबल है, आप ले सकते हैं। और थर्ड नंबर पर जो मेडिसिन है वो मोन्टीनायल है, जो कि एलर्जी में दी जाती है, जैसे कि नाक बहना, नाक बंद, छींक आना, इसमें दी जाती है। और फोर्थ नंबर पर जो मेडिसिन है वो गैसपाज है। जब हम एंटीबायोटिक टैबलेट लेते हैं तो एसिडिटी हो जाती है, गैस बनना जैसे कहते हैं, तो गैसपाज उसके लिए दी जाती है। तो आप गैसपाज और मोन्टीनायल और टैक्सिमो 200 और ज़ीरोडॉल पी, ये चारों टैबलेट ले सकते हैं। अगर आपको सूखी खांसी हो रही है तो आप ये सिरप ले सकते हैं, आस्थाकाइन DX। वीडियो आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।